रोम रोम भाइयों। अरे मेरे दोस्त मुझे छोड़कर कहाँ चले गए तुम? रुकिए भैया, मारिए मत हमको, हमारे दोस्त के अर्थी में कंधा लगा लेने दीजिए। अबे लगा लेने दे यार। रुको जरा। साला तुमको खांसी आ रहा है तो नीचे चल लो, हम उठा लेंगे अर्थी। अच्छा ठीक है। बट साला हमको यहाँ उठा लाया, अर्थी कौन उठाएगा बे? भाग साला यहाँ से। और अभी तो रुको। साले तू सारी